सो हेलो गाइज, वेलकम टू बैक माय न्यू वीडियो। गाइज आज की वीडियो बहुत अच्छी होने वाली है। मैंने टाटा का सिग्मा ट्रक बिल्कुल रेडी कर लिया गाइज। बहुत शानदार, बहुत बड़ा ट्रक बिल्कुल। इसमें एक हम बस रख के पूरा लोड करके सामान ले जा सकते हैं। ये देखिए गाइज, आप देख सकते हैं गाइज, ये हमारा। और गाइस मैंने बहुत बड़ा ट्रक बनाया, बहुत ही शानदार, बहुत ही अच्छा दिख रहा है। लुक वाइज भी चल भी रहा है, लोड भी ले रहा है गाइस, लोड भी ले रहा है फुल। मैंने बस रख के देखा था। आपको नेक्स्ट वीडियो में इसका लोड बस चलाएंगे, इसके ऊपर रख के ट्रक चलाएंगे, वेट रख के चलाएंगे, फिर आपको एक्सपीरियंस दिखाएंगे कि कैसा चल रहा है गाइस। और थैंक यू सो मच गाइज वॉचिंग माई वीडियो। ऐसी मेरी वीडियो देखते रहिए, लाइक कमेंट कर देना गाइज, और शेयर भी कर देना। इससे मुझे बहुत मोटिवेशन मिलता है गाइज। सो गाइस देखिए पूरा ट्रक का व्यू देखिए गाइस, आप ये देख सकते हैं गाइस पूरा ट्रक का व्यू। देखिए इतना बड़ा ट्रक है गाइस, इसके ऊपर मैंने पूरा मटेरियल रख के भी टेस्ट कर लिया है। मतलब बिल्कुल बढ़िया चल रहा है गाइस, बिल्कुल बढ़िया चल रहा है। तो आपको नेक्स्ट वीडियो में पूरा दिखाएंगे हम। और सो गाइस आपने हमारे इंजन की वीडियो देख ली होगी। ये हमने इंजन बनाया था। ये इंजन की वीडियो में, ये देखिए आप इंजन की वीडियो देखिए। यहाँ चैनल पे आके आप ये वीडियो देख सकते हैं मैंने कैसे इंजन बनाया है। और ये तो इस वीडियो में आपको देख ही सकते हैं कि मैंने पीछे का ट्रॉली कैसे बनाई है। सो गाइस इंजन में मैंने बहुत अच्छा इंजन बनाया है, बिल्कुल परफेक्टली मजबूत, बिल्कुल कार्डबोर्ड से। सो गाइस कार्डबोर्ड से ये पॉसिबल है बनाना। ये लुक वाइज कितना यूनिक दिख रहा है कार्डबोर्ड से गाइस, आप भी देख सकते हैं। और यूनिक वीडियो मैं आगे बनाने वाला हूँ। अभी मैं एक मॉन्स्टर थार बना रहा हूँ, महिंद्रा थार बनाने वाला हूँ गाइस। तो उसकी वीडियो बहुत जल्दी आएगी आपके पास। बहुत यूनिक थार आएगी, बिल्कुल कार्डबोर्ड से, मज़ा आएगा।